अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे आप सब खैर खैरियत से ठीक होंगे। आज है मेरा पहला व्लॉग, आप सब देख ही रहे हैं। मैं पहला व्लॉग बना रही हूँ और आप सब तो खैर खैरियत से होंगे। और अब मैं आपको अपने जानवर दिखाऊंगी, वो बहुत अच्छे हैं। अच्छा। चलिए मेरे साथ। ठीक है, समझ गया। ये है मेरी गाय का बछड़ा, ये बहुत अच्छा है। मैं इससे बहुत लगाव करती हूँ और ये भी मुझसे बहुत लगाव करता है। ये मैं तो इससे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ। चलिए आइए आइए। और ये है हमारी दूसरी गाय का ये बहुत प्यारा है, अच्छा भी है बहुत ज़्यादा। और वैसे तो आपको मेरा व्लॉग अच्छा लग रहा होगा, अगर ना लगे, अच्छा लगे तो लाइक तो ज़रूर कर देना भाई साहब। हाँ, चलिए आप आ गइए। ये हमारा टॉमी, ये बहुत अच्छा है। ये टॉमी ना बहुत अच्छा है। मैं इससे ना खुश हो गई हूँ। अच्छा, आप वो पीछे देख सकते होंगे, वो पीछे हमारी गायें खड़ी हैं। और ये भी है गाय। ये गाय नहीं है वैसे। और आइए अब मैं आपको दिखाती हूँ। ये हमारी गाय का, ये वो जो पीछे खड़ी है वो हमारी गाय की बछड़ी है। वो भी अभी छोटी है, इतनी बड़ी नहीं हुई बस। तो कैसा अच्छा लगा है आपको मेरा व्लॉग। और टॉमी तो देखो कैसे बैठा है, देखो कितने प्यार से बैठा। अगर आपको अच्छा लगा हो मेरा व्लॉग तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना और इस चैनल को आगे शेयर भी ज़रूर करना।